हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा ब्लेज 2 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार अगर आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए, आपके मोबाइल फोन का ये जो है ना ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपका अगर ब्लूटूथ अगर कनेक्टेड है दूसरे डिवाइस के साथ, तो इसे ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। ठीक है ना। और यहाँ पर दोस्तों आपका ये जो मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। और ये भी आपको कंफर्मेशन करना है कि आपके मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो उसे भी आपको अपने फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है ना। ये दो तीन सेटिंग जो मैंने आपको बताई है ना, इनमें से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। इन्हें आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको चालू तभी करना है जब आप इनका यूज करते हैं, बाकी खाली समय में इनको बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको कुछ और भी प्रोसेस बताता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो हमें कभी-कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना, वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है ना। मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसके अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड है सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसका अगला पेज यहाँ पर जो है ना आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है। अब दोस्तों एक काम और करना है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है ना। नहीं तो उसके स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ठीक है। मोबाइल फ़ोन को आप रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे आपको सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।